रहमान अस्सलामु अलैकुम। मिसेस रिफ़त ताहिर फूड कॉर्नर से अपने तमाम व्यूअर्स को खुशामदीद कहती हूँ। उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। बहुत ज़बरदस्त रेमडी लेके आई हूँ आपके पास। थोड़ा सा अदरक का ये टुकड़ा लिया, छोटा सा साफ़ धुला हुआ। इसे इसके ऊपर भूनेंगे, थोड़ा सा रोस्ट कर लूँगी। मुझे भी मौसम की शिद्दत से कफ़ कोल्ड हुई है। ये जो मौसम इस वक्त हुआ है, खुश्क सर्दी पड़ रही है। छोटे बड़े सभी जो हैं वो बीमार पड़ रहे हैं, गले ख़राब हो रहे हैं, कफ़ हो रही है ठंड की वजह से। ये मैं रेमडी बनाने लगी थी, मैंने कहा चले मैं अपने व्यूअर्स के साथ शेयर करती चलूँ। ये बड़ी मज़े की है, एंटीबायोटिक लेने से ज़्यादा अच्छी है। ये लेंगे तो एंटीबायोटिक की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसमें क्या क्या चीज़ें यूज़ होंगी, इसमें मैंने थोड़ा सा ये अदरक का टुकड़ा ले लिया है एक। इसे मैंने रोस्ट करना है, रोस्ट करके इसे फिर मैं पानी में डाल दूँगी। ये सारा जो इसका है छिलका इससे उतर जाएगा। साथ ही फिर मैं इसे छोटा छोटा करके पीस लूँगी। थोड़ा सा देसी घी लूँगी। अभी आपके सामने मैं बनाती हूँ और आपको दिखाती हूँ कैसे मैंने इसे बनाना है। मैंने इसे पानी में डाला और इसकी ये जो इसे रोस्ट किया था, इसका छिलका जो है ना वो बहुत आराम से उतर जाएगा। इसे उतार के पुश करके छोटा छोटा कट के तो मैं इसे बारीक पीस लूँगी। एक छोटी सी टीस्पून मैंने ली है देसी घी की। वो जो मैंने अदरक का पीस लिया था उसे रोस्ट किया था, रोस्ट करके उसका छिलका उतारा, उसे साफ़ किया। ये देखें, इसे मैं भून लूँगी। इसका कच्चापन जो है वो बिल्कुल दूर हो जाए। इसका कच्चापन जो है वो अच्छी तरह से दूर हो जाए। मैं एक हफ्ते के लिए बना रही हूँ। ये छोटे बड़े सभी ले सकते हैं आसानी से। इसे खांसी, फ्लू, सीने की जकड़न, ये सारी चीज़ें अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हो जाएंगी। अदरक का कहवा लिया जाता है, अदरक की चाय लेते हैं इसीलिए कि कफ जो है वो ठीक हो जाए, गला साफ हो जाए। गुड़ जो है वो सर्दियों में बहुत बेस्ट रहता है, इम्यूनिटी सिस्टम को ठीक करने आ रही है भुनने की। और इसमें जो पानी है वो खुश्क हो गया है। अब मैं गुड़ का पीस है जो मैंने पील ऑफ कर लिया था, ये देखिए गुड़ को मैंने ऐसे किया है। इतना सा ही मैंने लेना है। ये गुड़ जैसे ही मेल्ट होगा थोड़ा सा गुड़ और डाल देती हूँ, ये तीखापन ना रहे। अदरक जो है ये कड़वा होता है, बच्चे आसानी से ले लें। अब इसमें मैं काला नमक और काली मिर्च, अजवाइन एक चुटकी ही मैंने लिया है। ये दालचीनी का पाउडर, तीनों चीज़ें जो है ना वो हमने एक एक चुटकी लिए। जैसे ये अपना कलर छोड़ देगी, ये बिस्मिल्लाह, एक चुटकी मैंने ये ली है दालचीनी। दालचीनी का पाउडर भी खांसी के लिए बहुत बेस्ट है। जैसे ये भुन जाएगी, इसने छोड़ देना है, ऑयल इकट्ठा हो जाएगा, ये क्वाम सा बन जाएगा। जैसे ही ये क्वाम बनेगा तो मैं इसे चूल्हे से साइड पे कर लूँगी, ठंडा होगा। चाहे आप इसके कैप्सूल बना लीजिए छोटे छोटे,
या गोलियां बना लीजिए। पानी के साथ भी आप इसे ले सकते हैं, गर्म पानी के साथ, सुबह और शाम में गर्म पानी के साथ। और वैसे भी आप इसे चूस भी ले, मुंह में रखी घुलती रही, जैसे बच्चे कैंडी बन जाती है, कैंडी की तरह। दोनों तरीके से आप इसे ले सकते हैं। मैं तो इसे कैप्सूल की तरह बनाऊंगी और पानी के साथ मैंने गर्म पानी के साथ निगल लेना है। कड़ा गाढ़ा हो गया है, इसने पैन छोड़ दिया है। मैं अब इसे चूल्हा बंद कर दूंगी। इसका कलर आप देख लीजिए किस तरह का हो गया है। जैसे ये ठंडा होता है तो मैं इसकी कैप्सूल या गोली की शक्ल इसको दे दूंगी। अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक एंड शेयर कीजिएगा ज़्यादा से ज़्यादा। आप लोगों के लिए कोई रेमेडीज़ और अच्छी अच्छी डिशेज़ आपके लिए लेके आऊँ ज़्यादा से ज़्यादा। वीडियो को आप पूरा देखा करें एंड तक, ताकि आप चलें। ये जैसे ही ठंडा होता है तो मैं बनाती हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह ये तैयार कर ली हैं मैंने गोलियाँ। आप भी जिस तरह से मैंने बताया आप इसी तरह से बनाइएगा और इससे फ़ायदा उठाइएगा। ये बहुत ज़बरदस्त है। कैंडी की तरह भी अगर बच्चे लेना चाहते हैं, कैंडी की तरह ले लें, नहीं तो पानी के साथ भी निगल सकते हैं। ये बहुत इफ़ेक्टिव है। इसी के साथ मैं इजाज़त चाहूँगी। मुझे दुआओं में याद रखिएगा। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।